हेलो फ्रेंड्स, आज अपन पुराने बैग को नया बैग बनाएंगे। देखिए इसकी चैन और इसकी कड़ी खराब हो रही है। देखिए ये जो बैग दिख रहा है आपको, इसको अपन खोलेंगे। कटर से खोल लेंगे या ब्लेड या आपके पास जो भी सुविधा हो आप उससे खोल लेना। इस प्रकार धीरे धीरे तागे को काटते हुए खोलेंगे। ये देखिए इस प्रकार धीरे धीरे अपन खोलेंगे इसको। इसे खींच के खोलेंगे। ये देखिए जो ये खराब रनर है इसको निकालेंगे। ये देखिए टूट रहा है इसकी कड़ी को। इस प्रकार इधर भी खोलेंगे। फ्रेंड्स, आप भी घर में अगर ख़राब बैग है तो आप इस प्रकार खोलेंगे। ये देखिए इस चैन को अपन खींच के इस प्रकार खोलेंगे। इसी प्रकार इसको भी खोलेंगे। अगर आपसे नहीं खुले तो इसे कटिंग कर ले धीरे धीरे तागे की। ये देखिए हमने इसको खोल लिया है। ये देखिए एकदम ख़राब हो चुकी है। इसमें रनर भी ख़राब हो चुकी है और चैन भी। इसके जो तागे हैं अपन निकाल देंगे। थोड़ा सा और खोले जो चैन लगाने में हमें सुविधा होगी। ये अपन चैन लेंगे जो इस बैग के नाप की अपन कटिंग करेंगे। इस प्रकार नाप लेंगे। बैग से 1 इंच या आधा इंच अपन एक्स्ट्रा कटिंग करेंगे। ये देखिए चैन को इस प्रकार पकड़ेंगे और इस बैग पे उल्टा लगा के सिलाई करेंगे। यहाँ से थोड़ा सी कटिंग करेंगे जो अपने को चैन में लगाने में आसानी हो। इस प्रकार लगा के इस पे सिलाई कर लेंगे। ये देखिए अपने चैन लगा ली इसके। अब इस चैन को उल्टा करेंगे और इस तरह इस पे भी सिलाई कर लेंगे। ये सीधी सिलाई होगी इस पे। ये देखिए इधर भी अपन ने चैन को लगा लिया है। अब चैन को खोल लेंगे और इस चैन को दूसरी तरफ लगाएंगे। इसे भी उल्टा रखेंगे और इस पे सिलाई करेंगे। देखिए अब इसे उल्टा करेंगे और इस प्रकार मोड़ के इस पे भी सिलाई कर लेंगे। ये देखिए अपने चैन लगा लिए इसके दोनों तरफ लगा लिए। ये रनर है जो इस प्रकार अपन इसमें डालेंगे। देखिए और इसी प्रकार इस तरफ भी डाल लेंगे। इसमें 2 रनर डालेंगे अपन। बैग को इस प्रकार उल्टा करेंगे अपन और इस पे सिलाई करेंगे।
पे अपन 3-4 सिलाई कर देंगे, जिससे ये खुलेगा नहीं और मजबूत हो जाएगा। देखिए इस प्रकार 2-3 सिलाई कर देंगे इसके ऊपर। ये देखिए, ये जो अपने को एक्स्ट्रा भाग दिख रहा है चैन का, इसकी कटिंग कर देंगे इस प्रकार। ये देखिए, ये लग गई है चैन इस तरफ। तो इसी प्रकार अपन इधर भी चैन लगाएंगे, इसको इस तरफ अंदर डाल के और इसे उल्टा कर लेंगे और इस पर भी 2-3 सिलाई कर देंगे। जिससे ये भी मजबूत हो जाएगा। ये देखिए, जो भी एक्स्ट्रा भाग है इसको भी कटिंग कर देंगे। अब इसे उल्टा करेंगे। ये देखिए, ये अपनी बैग के चैन लग के कितना तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।